वेलकम बैक टू दी चैनल। अभी आप देख रहे हो कि मैं हेलमेट पहन के वीडियो क्यों बना रहा हूँ। आप यहाँ पे एक एक्शन कैमरा देख सकते हो। आज पूरी वीडियो इस एक्शन कैमरे पे ही रहने वाली है। आप देख रहे होगे कि एक्शन कैमरा यहाँ पे माउंट होता है, बट मैं इसे अंदर की ओर माउंट करके रखा हूँ। कैसे पूरा प्रोसेस मैं इस वीडियो में बनाऊंगा। स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक आप ये वीडियो देखते रहो, और कैसे इंस्टॉल करना है मैं पूरा प्रोसेस इस वीडियो में बताऊँ। गाइज, ये एक्शन कैमरा मुझे कहीं गिफ्ट में मिला था, बट एक आप बिगनर हो तो ये कैमरा आप प्रेफर कर सकते हो। ये नॉइज़ प्ले ब्लॉग एडिशन का एक एक्शन कैमरा है। एक्शन कैमरा का जो बॉक्स होता है वो सिंपली मैं ओपन करता हूँ, और भी रिव्यूज़ वगैरह होंगे और आपको यूट्यूब चैनल पे सेम में इस एक्शन कैमरा को लेके आपको मिल जाएंगे। बट यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ कि कैसे इस हेलमेट में बिना माइक का आप कैसे इस कैमरा से अच्छा वीडियो रिकॉर्ड वो भी नॉइज़ के साथ कर सकते हो। ये आपका एक्शन कैमरा हो गया। जस्ट आप ये देख सकते हो, इस तरह से ही आपको एक्शन कैमरा सभी बॉक्स में मिलते हैं। इसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि इसमें आपको कोई भी एक माइक का जगह नहीं मिलता लगाने के लिए। जैसे मैं दिखा देता हूँ इसे खोल के। ये कैमरा खुल गया, और आप ये देख सकते हो ये कैमरा है आपका, और इसमें कहीं पे भी एक माइक लगाने का स्लॉट आपको नहीं मिलता है। आप इजली यहाँ से देख सकते हो कहीं से भी एक स्लॉट नहीं मिलता। इस कैमरे से आप कैसे अच्छा वॉइस रिकॉर्ड कर सकते हो इस कैमरे के यूज़ से, वो अभी इस वीडियो में देखेंगे। आपका ये कैमरा हो गया, या जस्ट नॉइज़ का जो ब्रांड नेम होता है प्ले, वो आ गया आपका। और यहाँ पे बैटरी वगैरह नहीं है, टीएफटी कार्ड वगैरह भी नहीं लगा, इस कारण से यहाँ पे शो कर रहा है कि टीएफटी कार्ड इसमें नहीं है। चलिए कैसे करना है वो मैं दिखा देता हूँ। इसके साथ आपको कुछ ये जिप टाई वगैरह मिलते हैं, कुछ फिटिंग करने के लिए जो भी हो, माउंट वगैरह जो भी आप बोल सकते हो। ये माउंट टेप वगैरह वगैरह बहुत सारा चीज़ मिलता है। जस्ट आपको यूज़ में ये आने वाला है, ये जो आप यहाँ पे देख रहे हो ये वाले माउंट। जस्ट एक ये माउंट लेना है, और आपका एक्शन कैमरा, और एक ये आप देख रहे हो माउंट, ये एक माउंट लेना है। जस्ट ये और एक आपका एक्शन कैमरा बस। और उसके अलावा आपको एक स्क्रू लेनी है। टाइप का आप स्क्रू यूज़ कर सकते हो, कहीं भी आप हार्डवेयर वगैरह दुकान से आप ये ले सकते हो। इस टाइप का एक स्क्रू लेना है, और जस्ट ये माउंट, और ये आपका एक्शन कैमरा। ज़रूरी नहीं है कि कैमरा यही हो, कोई भी कैमरा चल सकता है आपका। 700-800 का कोई भी कैमरा एवरेज चल सकता है। बट आप एक बिगिनर हो तो उसके लिए आप यही यूज़ करो, इस टाइप का कैमरा ही यूज़ करो जो 2-2.5 हज़ार के अप्रॉक्स आपको फ्लिपकार्ट या अमेजन वगैरह कहीं से भी आपको मिल जाएगा। आपको सेम यही कैमरा चाहिए होगा तो मैं आपको इस कैमरा का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो वहाँ से आप जाके परचेज़ कर सकते हो। जितने भी स्टेप्स हैं उसको क्लियर कर लेना है। ये आपका कैमरा, ये जस्ट जो भी फिटिंग हुआ वो, और लेना है आपको एक हेलमेट। हेलमेट में यहाँ पे कैसे करना है वो मैं बताता हूँ। आपके पास बेसिक जैसे भी आप माउंट करते होगे तो यहाँ पे आपका आता होगा कैमरा, बट मैं यहाँ पे ना करके इस कैमरे को यहाँ पे माउंट करूँगा, क्योंकि आप जब भी ये फुल फेस हेलमेट पहनते होगे तो यहाँ पे गेस किए होगे कि यहाँ पे एक स्पेस इतना बचा हुआ होता है। तो आपको थोड़ा ऑकवर्ड भी नहीं लगेगा। फर्स्ट टाइम जब ब्लॉग कर रहे हो तो आपको ये भी नहीं लगेगा कि हाँ थोड़ा पब्लिक रिएक्शन वगैरह ये सब टाइप से आपको देखने को नहीं मिलेगा। आप जस्ट सिंपली इस तरह से आपका एक्शन कैमरा यहाँ पे लगा होगा तो ज़्यादा लोग गेस भी नहीं करेंगे, आप अपना ब्लॉगिंग भी इजीली वे में कर सकते। इसमें क्या होगा कि आप जब वाइज़र भी गिरा लोगे तो आपका वाइज़र के अंदर से ये कैमरा रिकॉर्डिंग करते रहेगा। बट मैं प्रेफर करूँगा उस टाइम पे टिंट वाइज़र ना यूज़ करके आप जो ट्रांसपेरेंट वाला वाइज़र होता है वो यूज़ करें, तो उसमें ज़्यादा आपको क्लियरिटी मिलेगा। हो सकता है आपको अलग हेलमेट में अलग तरह का ये फिटिंग वगैरह जो भी हो, माउंट वगैरह ये सब अलग तरीके से दिया हो, बट आप इजीली कर सकते हो। मैं जस्ट आपको आइडिया दे रहा हूँ कैसे करना है। सबसे पहले आपको करना ये है कि आप एक मिनट फ्लैश जला ले रहा हूँ। आपको करना ही है कि आप यहाँ से देख पा रहे होगे, यहाँ पे आपको कुछ स्क्रू दिख रहे होंगे, ये और फिर आगे में यहाँ पे कॉर्नर में।
यहाँ पे आप देख सकते हो इजली वे में कि आपका यहाँ पे बहुत सा स्पेस बच जाता है। आपका सर यहाँ पे होता है और यहाँ पे माउथ होता है, तो यहाँ पे आपका ये गैप बच जाता है। यहाँ पे ही हमें वो माउंट जो मीन्स जो कैमरा हुआ उसे इंस्टॉल करना है ना, इसे ऐसे पुश करके ऐसे खोल लेना है। ऊपर में भी एक लॉक है, उसे पुश करके ऐसे करके खोल लेना है। तो सिंपली ये आपका ऐसे ये बाहर आ जाएगा, तो आप ऐसे देख सकते हो। सो आप यहाँ पे देख रहे हो कि मैं यहाँ पे 2 होल कर रखा हूँ। सो ये मैं इसीलिए होल कर रखा हूँ कि जो मैंने पहले ये एक नट दिखाया था उसके हेल्प से आप यहाँ पे कैमरा को फिट कर सकते हो। सो यहाँ पे करोगे तो थोड़ा कैमरा ऊपर में आएगा, मीन्स इस टाइप से कैमरा थोड़ा ऊपर में आएगा, और जब नीचे वाले नट पे करोगे तो ये थोड़ा कैमरा आपका नीचे चला जाएगा। तो इस टाइप से आपका कैमरा लग जाएगा। और कैमरा लगने के बाद आपका जो ये रहा उसको लेने के बाद जस्ट राउंड राउंड ऐसे घुमा के इसे कस लेना है। कसने के बाद इसे हमें इस टाइप के फेस में रखना, मीन्स ये जो होल हुआ आपको फ्रंट में रखना है। और जो आपके पास ठंडर होगा उसमें आपको ये पार्ट इस टाइप से ऐसे लगा हुआ मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे कटिंग का मार्क दिया होता है, वो पता नहीं क्यों दिया होता, बट आपको ये कट कर लेना है, ठीक। तो इसका कोई ज़्यादा ये मतलब कि काम नहीं है इस हेलमेट में। जस्ट ये जो हवा जाता है आपके नोज़ पे, ये रेगुलर हवा को मीन्स भेजते रहे, उसका काम है। सो जस्ट सिंपली ऐसे आपने नट को लगा रखा है और ये आपका कैमरा हो गया। और यहाँ से आप देख सकते हैं, 1 मिनट, यहाँ से आप देख पा रहे हो, यहाँ से आपका नट बाहर आ गया, ठीक है। और तो क्या करना है आपको, यहाँ पे जस्ट ये कैमरा को ऐसे करके लगाना है, और आपके पास कोई भी नट, आपके पास कोई भी पेचकस वगैरह होगा उसके हेल्प से आप लेके ऐसे टाइट कर सकते हो। तो जस्ट इसे टाइट कर लेना है। तो 2 आप होल करोगे तो फ़ायदा ये होगा कि ये कैमरा बाय द वे एक होल में आपका प्रॉब्लम कर रहा हो तो दूसरे में करके आप कैमरा को थोड़ा सा ऊपर राइज कर सकते हो। सो जस्ट ये रहा, आप पीछे भी देख सकते हो, 1 मिनट, पीछे भी आप देख सकते हो, जस्ट ये रहा। और आपको जब भी कैमरा को ऑन करना हो तो सेम आगे जो बटन दे रखा है उससे जस्ट प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद आपका कैमरा ऑन हो गया। और यहाँ पे आप मैं दिखा सकता हूँ, ये सॉरी ये बैटरी थोड़ा लो है, बट होप सो ये चालू हो जाए। सॉरी ये चालू नहीं हुआ, मैं आपको इसे चार्ज करके दिखाता हूँ। सो आपको चार्ज करना भी यहाँ से बहुत इजी हो जाएगा। सो आपको जस्ट ये जो आगे माउंट लगा होता है, मीन्स इस टाइप का जो आगे माउंट ये लगा होता है, सो वहाँ पे आपको क्या होता है, सबसे पहले ये माउंट को खोलना पड़ता है, फिर कैमरा को बाहर निकालना होता है, उसके बाद आप इसे यूज़ करते हो, मीन्स चार्ज वगैरह जो भी हो आप करते हो। तो इसमें आपको क्या करना है, जस्ट सिंपली यहाँ पे आपका लगा हुआ है, आपको यहाँ से जस्ट चार्जर केबल लेना है और यहाँ पे प्लग कर लेना है। जस्ट आपका कैमरा जो भी है चार्ज होता रहेगा। और वाटर प्रूफिंग वगैरह का कोई प्रॉब्लम है नहीं, क्योंकि आप यहाँ से वाइजर जब भी डाउन करते हो ये आपका वाटर प्रूफ हो जाता है, अंदर पानी आपका जाएगा नहीं। तो आप इजली वे में ये बड़ा सा माउंट को कैरी ना करते हुए आप नॉर्मल आपका जो कैमरा हुआ उसको यूज़ करके आप रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं 1 मिनट दिखा दूँ आपको। आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे एक लाइट ब्लिंक हो रहा है। 1 मिनट में फ्लैश ऑफ कर देता हूँ। यहाँ पे लाइट ब्लिंक हो रहा है, मीन्स ये चार्ज हो रहा है। तो इस तरह से आप अपने कैमरा को भी यहाँ से चार्ज कर सकते हो। कैमरा ऑन हो जाने के बाद मैं आपको क्लियरिटी जो भी हो दिखाता हूँ वीडियो के कैसे रिकॉर्डिंग करता है। तो गाइस इस तरह का कुछ आपको वीडियो क्वालिटी देखने को मिलता है। साउंड थोड़ा विंड ब्लास्ट वगैरह ज़्यादा आ रहा होगा क्योंकि मैं इस टाइम पे वाइजर ओपन करके चला रहा हूँ। सो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेक श्योर सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें क्योंकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thanks for watching this video. I hope you'll see my next video and do like, share, subscribe to the channel. Till then, wait for next video.